दोस्तों नमस्कार, मैं देवकरण कुमार आप सभी का स्वागत करते हैं। दोस्तों आज के हमारे यूट्यूब चैनल देवेंद्र कुमार AWPL 111 में दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ एक ऐसा ड्रॉप जिसको हम लोग बोलते हैं पंच तुलसी। दोस्तों ये जो तुलसी है 5 तरह के अर्घ से ही बना हुआ है और बात किया जाए दोस्तों तो ये काम करता है, ये आपका रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, मधुमेह, रक्तचाप, पाचन क्रिया, श्वसन तंत्र जो है, इन्फेक्शन, खांसी, जुखाम, टीबी, अस्थमा, मूत्र जलन, यूरिक एसिड, मानसिक तनाव, बुखार में उपयोगी है, बाल तथा त्वचा के लिए लाभदायक है, विटामिन ए और विटामिन सी ऑक्सीडेंट का स्रोत है। दोस्तों इसका प्राइस है 414 रुपया। जो भी डिस्ट्रीब्यूटर है उनको 345 रुपया में मिलता है और SP इसका है 2। तो दोस्तों आज का ये वीडियो काफ़ी खास है, आप लोग इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और हमारे चैनल में अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को कृपया सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, क्योंकि अभी दोस्तों ठंडी का समय है और अभी के समय में लोगों को बहुत ज़्यादा जल्दी खांसी सर्दी हो जाता है। तो इसका प्रोडक्ट यूज करें और अपना जो समस्या है उसका निदान करें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू, ऑल द बेस्ट।